हेलो दोस्तों, रेडिएंट रुचिका में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एक ऐसे घरेलू नुस्खे को जो आपके सर्दी को, खांसी को, जुकाम को और गले की खराश को दूर करेगा। दोस्तों, सर्दियों में खांसी, सर्दी, जुकाम और गले की खराश होना एक आम बात है। इस सीजन में हर कोई इन चीज़ों से काफ़ी परेशान रहता है। लेकिन दोस्तों, आज जो मैं रेमेडी को लेकर आई हूँ वो रेमेडी आपको इन सारे परेशानियों से छुटकारा दिलाएगा। तो चलिए दोस्तों, इस रेमेडी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन रेमेडी बनाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक अदरक के टुकड़े को ले लेना है और इसे अच्छी तरह से छील लेना है। अब इसे हमें काट लेना है और इसे क्रश कर लेना है। हमने इसे क्रश कर लिया है दोस्तों। अब हमें एक पैन को ले लेना है और इसमें 1 गिलास पानी को डाल देना है। अब हमें इसमें क्रश किए हुए अदरक को डाल देना है। दोस्तों, अदरक हमारे गले के लिए बहुत ही इफेक्टिव होता है। ये हर प्रकार की खांसी में काफ़ी असरदार होता है, चाहे आपकी खांसी सूखी हो या कफ वाली हो, ये सभी में काफ़ी इफेक्टिव होता है। अब हमें इसमें 4 या 5 लौंग को डाल देना है और 8 से 10 काली मिर्च को डाल देना है। अब इन सब को मीडियम फ्लेम पर 4 से 5 मिनट तक उबाल लेना है। दोस्तों, ये जो काढ़ा बन के तैयार होगा तो ये हमारे खांसी, सर्दी और जुकाम के लिए काफ़ी इफेक्टिव होगा। इसे हमें लो मीडियम फ्लेम पर ही उबालना है। 4 से 5 मिनट हो गए हैं दोस्तों। इसका पानी भी करीब आधा हो चुका है। अब हमें गैस को बंद कर देना है और इसे 10 मिनट तक ढक के रख देना है। 10 मिनट हो गए हैं दोस्तों। अब इसे हमें एक स्ट्रेनर में डालकर इसे छान लेना है। अब इसमें हमें 1 चम्मच शहद यानी हनी को डाल लेना है। अब आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इस काढ़ा को आपको दिन में 2 से 3 बार पीना है और रात में सोने के पहले 1 बार जरूर पीना है। आपको जब भी सर्दी, खांसी और जुकाम हो, आप इस काढ़ा को बनाएं और इसको 2 से 3 बार पिएं। आप देखेंगे कि 2 से 3 बार के इस्तेमाल से ही आपका सर्दी, खांसी और जुकाम दूर हो गया है। आप इसका इस्तेमाल करें और मेरे साथ इसका फीडबैक शेयर करें। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। आज की वीडियो में इतना ही। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।